देखो मालिक, जैसा काम बोला था वैसा किया है मैंने। देखो छाला भी पड़ गए हाथ में। पार्ले जी का पैकेट चाहिए मुझे। पार्ले जी का पैकेट ही मिलेगा भाई तेरे को, पार्ले जी नहीं। हैं? क्यों? बर्फी, लुल्ली, मठी, क्या हालचाल सबके? बढ़िया भाई बढ़िया। और माता जी? गोटिया नहीं दिख रहा। गोटिया को बगल वाली आंटी ले गई, कह रही थी कि हम पालेंगे। अच्छा, तभी सैड लग रही हो। कोई बात नहीं, आपका बच्चे के जैसा मैं भी हूँ, बस उसके हिस्से का दूध पिला दिया करना। आय हाय ओए होए, आय हाय ओए होए, बदबदी साला पिछवाड़ा में खुजली धर लिया। बाप रे बाप। जय हनुमान ज्ञान सागर, जय पतित तम लोको उजागर। आगे क्या था? मेरे को आता है भैया, बताऊं?